आसंता 23 तारिख बेलू उत्तर पूर्व बंगोपसागर में पुणी आउ एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। एने पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। एपटे राज्य में आहुरी 2 दिन प्रबल वर्षार संभावना रही। बंगोपसागर में लघुचाप घनीभूत होई अवपात परिणत होइछि। वर्तमान पश्चिमबंग उपर अवपात रहितबा बेले झारखंड आड़कू गति करुछि। प्रभाव में राज्य में 2 दिन प्रबल वर्षा जारी रहिबो। अन्यपटे भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार 23 किंबा 24 बेलू उत्तर पूर्व बंगोपसागर में पुणी एक लघुचाप आसवाक जाउछि, जार प्रभाव में राज्य में पुणी थे भीषण वर्षा हेबो। भीषण वर्षा पई केन्दुझर और मयूरभंज को रेड अलर्ट जारी करा जायछि। सेहीपरि प्रबल वर्षा पई आज सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा और बरगढ़ को ऑरेंज अलर्ट एवं बलांगीर, सोनपुर, संबलपुर, देवगढ़, केउंझर पई येलो अलर्ट जारी करा जायछि। राज्य में 22 तारिख जाए लगी रहिबो प्रबल वर्षा। ओडिशा उपकूल में पाग मेघुआ सह 45 रु 55 किलोमीटर पर्यंत पवन बहिपारे। सर्वाधिक 65 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना को नहीं समुद्र अशांत रहिबो। तेणु मत्स्यजीवी मानू समुद्र मध्य को जीवाकू बारण करा जायछि। जून 1 रु एजावत 974.7 मिमी वर्षा होइछि। स्वाभाविक वर्षा ठारू 28% अधिक वर्षा होइछि। सेपटे गत 24 घंटे गोटे स्थान में अत्यंत प्रबल वर्षा होइछि। 9 जिलार अति प्रबल वर्षा होइछि। 25 स्थान में प्रबल वर्षा रेकर्ड करा जायछि। बालेश्वर भोगराई रे सर्वाधिक 270 मिमी वर्षा रेकर्ड करा जायछि। सेपटे आज पश्चिम ओडिशार किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। उत्तर उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा नहीं अलर्ट जारी करा जायछि। किछि जिला को ऑरेंज और अन्य समस्त जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। 21 तारिख पर्यंत राज्य में प्रबल वर्षा लगी रहिबो। अन्यपटे राज्य में बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ में 12 रु 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपारे। सेहीपरि बलांगीर, सोनपुर, संबलपुर, देवगढ़ और केन्दुझर में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करा जायछि। आसंता काली 3 जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा नहीं सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज को येलो वार्निंग जारी करा जायछि।